आपने कभी सोचा है कि भूख लगने पर पेट में गुड़गुड़ की आवाज क्यों आती है? दरअसल ये सिर्फ पेट की आवाज नहीं होती, बल्कि हमारी आंत का सिकुड़ना, फैलना और चीजों का आगे बढ़ना होता है। जब पेट कुछ समय से खाली होता है तो शरीर में माइग्रेटिंग मोटर कॉम्प्लेक्स यानी एमएमसी नाम की शरीर की ऐसी प्रक्रिया जो अपने आप होती है। इसमें पेट और आंतों की मांसपेशियों लहरों की तरह सिकुड़ती है। इस दौरान आंतों के अंदर मौजूद गैस पदार्थ आगे बढ़ते हैं और इसी मूवमेंट से हमें गुड़गुड़ या गड़गड़ की आवाज सुनाई देती है। इसलिए कई बार भूख और पेट की आवाज एक साथ महसूस होती है, लेकिन ध्यान रखें, खाना खाने के बाद भी पाचन के दौरान ऐसी आवाज आ सकती है। तो अगली बार पेट में गुड़गुड़ हो, समझ जाए आपकी आंत अपना काम कर रही है।